Hello guys, good morning. What is up? Welcome and welcome back to my channel. This is Suhana once again with all of you. And I know after so long I'm posting some video. So sorry for that. I got busy. I got really stuck with some personal and some lot other stuffs. So finally I'm back, and again I will not promise, but yeah, I will try to make at least one video a week again. I don't know how much I can do, but yeah, still I will try. So आज मेरा है coimbatore layover for three sectors, and then I'm doing a coimbatore layover, and tomorrow I'm coming back to Chennai. So actually आज मेरा 2 sector है, and third sector we are dead heading to Coimbatore. So yeah, it's gonna be a lot of fun. मुझे पता है कोयम्बटूर जाके जिस टाइम पे मैं कोयम्बटूर लैंड करने वाली हूँ, वहाँ से कहीं और जाने का मन मेरा नहीं करेगा. आदियोगी जाने का मन था, बट डेफिनेटली उस टाइम पे तो पॉसिबल ही नहीं होगा. सो लेट्स सी. आई एम नॉट श्योर दैट मैं क्या करने वाली हूँ अपने लेओवर में, बट जो भी मैं करूँगी आई विल कीप यू गाइज पोस्टेड अबाउट दैट. सो मिलते हैं अगले सीन पे. बाय बाय. मैं हो चुकी हूँ फुल्ली फ़्लाइट के लिए रेडी, एंड माई बैग्स आर ऑल्सो पैक्ड. सो अभी बस निकलने वाली हूँ. आई विल हैव माई ब्रेकफास्ट, एंड आफ्टर दैट मेरा कैब भी आ जाएगा, मैं निकल जाऊँगा. अभी मेरे पास टाइम है, ऑलमोस्ट 20 मिनट्स टाइम है. सो आई थिंक इट्स एनफ, मोर देन एनफ, बिकॉज सब कुछ मेरा हो चुका है. पैकिंग, गेटिंग रेडी, एवरीथिंग इज़ डन. सो यस, चलते हैं नेक्स्ट सीन में. मुझे भी नहीं पता क्या होने वाला है. सो या जो भी होगा, जितना मुझसे पॉसिबल होगा, आई विल कीप शूटिंग दैट सो दैट आई कैन जस्ट पुट इट इन द वीडियो. सो हियर इज़ माई ब्रेकफास्ट. अब आप लोगों को लग रहा होगा वाई आई एम हैविंग बिरयानी एट दिस टाइम, बट टू बी वेरी ऑनेस्ट ये रात का बचा कुचा था. सो आई जस्ट थॉट ऑफ नॉट वेस्टिंग इट, दैट्स इट. And you know what? Cheers to a very beautiful morning. बहुत फ्रेश लग रहा है, and I'm really excited to go for work today. And ऐसा सुबह हर रोज़ हो तो काम करने में मज़ा ही आ जाए, नहीं? And here I reached चेन्नई एयरपोर्ट. मैं टाइम से बहुत जल्दी पहुंच चुकी थी. वैसे भी जाके मेरा बहुत सारा काम रहेगा, so let's see. Oh God, ऐसे काम के बीच में वीडियो शूट करना इज सो टफ, क्योंकि बोर्डिंग ऑलरेडी चल रहा है और मैं यहाँ पे शूट कर रही हूँ जस्ट फॉर यू गाइज. एंड लेट्स सी, विल मीट यू सून. सो यहाँ 2 सेक्टर्स करने के बाद आई गॉट अ लेओवर, नॉट लेओवर, अ हॉल्ट इन चेन्नई एयरपोर्ट, एंड हमको मिला था लाउंज. और डेफिनेटली डेजर्ट को कैसे भूल सकते हैं. सो आफ्टर हैविंग डेजर्ट, आफ्टर 2 hours वी हैव आवर फ्लाइट टू कोयम्बटूर. हियर आई एम, already boarded the aircraft for Coimbatore. So excited and exhausted. वैसे एक बात तो मानना पड़ेगा, इट्स बिन अ ईयर एज अ केबिन क्रू काम करते हुए, बट आज भी आई चूज विंडो सीट जस्ट फॉर टेक ऑफ एंड लैंडिंग, बिकॉज एवरी टाइम इट हैपन्स आई जस्ट गेट एक्साइटेड. 2 सेक्टर करने के बाद मैं बहुत टायर्ड हूँ, एंड आई एम सो हंग्री एज वेल. आई जस्ट वॉन्ट टू go to hotel, order food for me, and just want to take some rest. So अभी हम लोग पहुँच चुके हैं होटल में, and मैंने मंगवा लिया एक grilled chicken. I'm so hungry. I'll eat, and after that I'll talk to you guys. Hello, welcome back, and very good morning to all of you. Well, कल रात को after having my dinner, not exactly dinner, after having my snacks, I was feeling so like little bit sick, so I didn't really feel like shooting or making any other videos or anything, so I just took some rest. And उसके बाद रात को खाना वाना ऑर्डर किया था, वो एक अलग सीन हो चुका था. तो अभी बस उठ के I'm just getting ready. And I'm ready for my flight. अभी भी टाइम है 20 मिनट, and we ordered our breakfast. आ भी गया है. Now we're gonna eat, and after that we'll leave. By the way, कल मैंने कांड किया था.
रात को मुझे लग रही थी बहुत भूख, तो मैंने ऑर्डर किया। उसके बाद 10-15 मिनट में मैं सो भी गई। आधी रात में जब नींद खुला, आई वाज जस्ट थिंकिंग कि वो बंदा बेचारा आया होगा, नॉक करके खाना लेके वापस चला गया होगा। आई वाज सो हंग्री, बट तब मुझे हिम्मत भी नहीं हो रहा था फिर से खाना मंगवाने का। एनीवे, कल शाम से लेके अभी तक कुछ नहीं खाई। आई एम सो हंग्री, लेट्स जस्ट डिग इन टू द फूड। So here is my breakfast. It's a lot. पता नहीं, मैंने बस इंग्लिश ब्रेकफास्ट मंगवाया था, इतना कुछ कहाँ से आ गया। और इंग्लिश ब्रेकफास्ट में ये लोग आलू पराठा कहाँ से डाल दिए, I'm still not getting. And here is the view from my room. It's just another beautiful morning. आजकल मैं हर दिन ये मेंटेन कर रही हूँ चिया सीड्स वाला पानी पीने का, so that I can like keep my stomach ठंडा। और बाकी कुछ नहीं, जस्ट हेल्दी ट्राई। आई डोंट नो कितना दिन मेंटेन होगा, बट आई होप सो कि जल्दी मेंटेन हो जाए। सो यहीं पे ख़त्म होता है मेरा कोयम्बतूर लेओवर वाला व्लॉग। आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो। डेफिनेटली अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, इतना ही विनती है। एंड आई नो इट्स बिन 11 months आफ्टर दैट आई एम पोस्टिंग सम वीडियो। एक्चुअली आई हैड सम स्टफ्स, I got stuck in other stuffs in my personal life, that's why. But yeah, I'll see you guys soon. Bye.